नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे एक साधारण से लैपटॉप को एक अगर एसएसडी डाली जाए तो वो कितना फास्ट होता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे मैं स्टॉप स्टार्ट करूँगा और साइमल्टेनियसली यहाँ से ये स्टार्ट करूँगा। ओके, 39 सेकंड 83 मिली सेकंड्स। तो ऐसे होता है एसएसडी का इफेक्ट।